मेरा चैनल सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब की रेड बटन दबाएं। बाद में आपको एक घंटी मिलेगी, उस घंटी को दबाएं ताकि आपको मेरे नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिले। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल स्नेहास लाइफस्टाइल। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ रिव्यू शेयर कर रही हूँ ट्राइफ्लो हेयर कंडीशनर का, जो कि है डर्मोलॉजिस्ट रिकमेंडेड कंडीशनर। ये कंडीशनर उनके लिए बहुत ही यूजफुल है जिनके बाल बहुत ही डैमेज है, ड्राई है, या फिर केमिकली ट्रीटेड है, या कलर्ड है और स्प्लिट एंड है। उनके लिए एक कंडीशनर बेस्ट है। सो फ्रेंड्स, कंडीशनर का मेन यूज क्या है? जब हम शैम्पू करते हैं हमारे बालों को, वो हमारे बालों को क्लीन तो कर देता है, साफ तो कर देता है, पर उसके साथ हमारे बालों में जो मॉइस्चर होता है, जो कि हमारे बालों को हेल्दी और सॉफ्ट रखता है, वो भी निकल जाता है। तो इन केस कंडीशनर क्या काम करता है कि ये हमारे बालों में जो भी मॉइस्चर है वो रिटेन करने का काम करता है, वो उसे पकड़ के रखता है हमारे बालों में, और हमारे बाल हेल्दी और सॉफ्ट लगने लगते हैं कंडीशनर यूज करने के बाद। सो इसलिए हमको हमेशा हमारे बालों को शैम्पू करने के बाद कंडीशनर करना बहुत जरूरी है। सो फ्रेंड्स, ये जो ट्राइफ्लो कंडीशनर है, जैसे कि देख सकते हैं, पहले मैं आपको इसकी पैकेजिंग दिखाती हूँ, जो कि एक ब्लैक कलर के पैकेज में इस तरह से आता है, और यहाँ पे पूरी इंफॉर्मेशन दी गई है उसकी कि कैसे यूज करना है, उसमें क्या क्या कंटेंट है, सब कुछ यहाँ पे दिया गया है। सो फ्रेंड्स, ये जो डर्मोलॉजिकल टेस्ट डर्मोलॉजिस्ट रिकमेंडेड कंडीशनर है, सो तो ये जो कंडीशनर है, यो एक्सट्रीमली आपके जो डैमेज है, जैसे आप केमिकली ट्रीटेड आपके हेयर हो तो उससे आपके बाल बहुत डैमेज हो जाते हैं, या फिर आप कलर करते हो अपने बालों को तो भी आपके बाल डैमेज होती है। इस तरह के बालों के लिए कंडीशनर बेस्ट है। ये आपके बालों में आपके बालों का जो भी मॉइस्चर है वो ये इससे रिटेन होता है, और ये आपको बालों को सॉफ्ट, जेंटल और मैनेजेबल बनाता है। सो फ्रेंड्स, ये इसको आपको यूज करना है, यूज कैसे करना है? सो ये आपको आप हमेशा की तरह ही जैसे आप कंडीशनर लगाते हैं वैसी तरह से लगाना है। आपको बाल धोने के बाद, शैम्पू करने के बाद इसको अपने बालों में 2 से 5 मिनट तक अपने बालों में लगा के रखना है। फिर आपको प्लेन वाटर से अपने बाल धोने हैं। सो फ्रेंड्स, ये जो कंडीशनर रेगुलर इस्तेमाल से आपके जो भी बालों का डैमेज है या फिर ड्राइनेस है वो कम हो जाएगा, और आपके बाल बहुत ही सॉफ्ट और मैनेजेबल दिखाई देंगे, साथ ही साथ हेल्दी हो जाएंगे। सो फ्रेंड्स, इसकी चलिए मैं इसके प्राइस बता देती हूँ। इसकी जो प्राइस है वो है 450, थोड़ा एक्सपेंसिव है पर इसकी क्वांटिटी भी 150 ग्राम है, आप देख सकते हो। पर हालांकि ये डर्मोलॉजी रिकमेंड है, तो ये हमारे बालों के लिए 100% सेफ है। और ये जो कंडीशनर है ये आपको अमेजोन या फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल है। मैं इसकी लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां से बाय कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, ये था आज का एक शॉर्ट रिव्यू इस ट्राइफ्लो हेयर कंडीशन के बारे में। आई होप आपको पसंद आया होगा, और अगर आपके भी बाल बहुत ड्राई, डैमेज्ड और कलर्ड या फिर ट्रीटेड है तो आप डेफिनेटली इसको ट्राई कीजिए। रेगुलर यूज से आपके बाल बहुत ही सॉफ्ट और हेल्दी हो जाएंगे। सो फ्रेंड्स, ये था आज का रिव्यू, एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।